सीजीएल टायर 2 का आंसर आ गया है और यूट्यूब के सारे मास्टर इतने भूखे नंगे हैं और इस समय का इतना इंतजार करते हैं क्योंकि उसको रिव्यू करना होता है। रिव्यू क्या करना होता, आज घंटा करना होता है। साले ने कुछ आना नहीं है और इतना वाहियात तरीके से रिव्यू करेंगे मानो वो औरत के पेट को देख के बता दे कि उसके अंदर में कितने महीने के बच्चे हैं। पूरी वीडियो जल्द ही आएगी भाई। मुझे नहीं पता था कि मेरे घर में जो पानी पहुंचाने था वो भी यूट्यूब पे मास्टर है और सीजीएल पढ़ाता है। सॉरी यार, जल्द ही आएगी, सब्र करो, जल्द ही आएगी, जल्दी।